الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مل کے پڑھ لیجیے الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا سید یا نور اللہ. نہایت ہی عزتوں کے لائق علماء کرام، ماشاءاللہ جمع غفیر ہے علماء کرام کا، اور اگر صحیح معنوں میں دیکھا جائے تو علماء کرام کی تعداد زیادہ ہے عوام سے، بچے اگر نکال دیے جائیں تو فردن فردن نام لوں تو کسی کا لوں اور کسی کا رہ جائے. تمام علماء کرام ہمارے سر کا تاج ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہیں، اور بالخصوص جو آج ہمارے مہمان خطیب ہیں قبلہ مفتی صاحب، آپ کے سامنے جلوہ افروز ہیں، انشاءاللہ ان کا آواز ہم سنیں گے. مجھے تو وہ موقع مل جاتا ہے کہ شاگرد ہیں تو وہ محبت سے دعوت دے دیتے ہیں، تو اس میدان کا کوئی اتنا ماہر آدمی نہیں ہوں فن خطابت کا، تو ان کی محبتوں کو بھی ٹھکرا نہیں سکتا، اس لیے چند باتیں گوش گزار کر دیا کرتا ہوں. تو بالکل مختصر سے وقت میں بس کوشش کروں گا کہ جتنا مختصر ہو سکے، اس مختصر کو یہ نہ سمجھنا کہ میں شاید آدھا گھنٹہ ہی لے جاؤں گا، بہت مختصر میں کچھ باتیں گوش گزار کر کے مائک اپنے مہمان خطیب کے حوالے کر دوں گا. اور تقریباً ہر مرتبہ ہی جو مجھے دعوت دی جاتی ہے تو میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حوالے سے گفتگو کرنے کا شرف حاصل ہوتا ہے، تو میں نے کہا کہ ابھی ابھی ربیع الثانی شریف ہم سے الوداع ہوا ہے تو اس حوالے سے بھی کچھ عرض کر دیا جائے، تو پھر ہم نے اپنا خطاب سننا ہے، مرکزی خطاب. بس توجہ میری طرف رکھیے گا تاکہ میں بات سمجھا سکوں، صرف ایک ہی بات کروں گا اور اسی پر میں نے اختتام کر دینا ہے. اللہ کریم جل شانہ واتم برہانہ ارشاد فرماتا ہے، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور سچوں کی سنگت اختیار کرو، معیت اختیار کرو. آپ کبھی توجہ فرمائے تو ہم اپنے بچے کو گھر میں کہتے ہیں بیٹا سچ بولو، استاد اپنے شاگرد کو کہتا ہے سچ بولو، پیر اپنے مرید سے کہتا ہے کہ ہمیشہ سچ بولو، ہر اوپر والا اپنے نیچے والے سے کہتا ہے کہ سچ بولو. کیوں؟ اس وجہ سے کہ تو سچوں میں ہو جائے، لوگ تجھے سچا کہیں، لوگ تجھے کہیں کہ یہ بندہ سچا ہے، یہ دروغ گوئی نہیں کرتا، یہ بندہ سچ گو ہے، سچ بولتا ہے. لیکن یہاں پر آپ ذرا انداز دیکھیں، اللہ سے ڈرو اور سچوں کی معیت اختیار کرو، سچوں کی معیت میں آ جاؤ، ان کا ساتھ اختیار کرو. یہ نہیں فرمایا کہ اللہ سے ڈرو اور سچے بن جاؤ، سچے ہو جاؤ. اس میں بہت سارے اسرار و رموز موجود ہیں، اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے یہ دیکھنا ہوگا کہ سچ ہوتا کیا ہے، سچ کہتے کسے ہیں، ادراک کا ذریعہ ہمارے پاس کیا ہے. حواس خمسہ عموماً آپ علماء سے سنتے رہتے ہوں گے اور صاحب علم لوگ، ان کے سامنے تو یہ سبق ہے. حواس خمسہ ادراک کا ذریعہ ہے،
मैं एक मिसाल से आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अगर कोई बंदा कहे कि रोड के ऊपर फला वाकया आज हो गया, अब एक वाक्य को बयान करने वाले बंदे मुख्तलिफ हो, एक बंदा आके बताता है कि रोड के ऊपर ये वाकया हो गया, ऐसे हो गया, अब वो बंदा अपने जेहन के मुताबिक सच बोल रहा है और उसकी जो खबर है ना वो वाक्य के ऐन मुताबिक भी है। एक दूसरा बंदा आता है, वो कहता है कि रोड पे यूं यूं हादसा हुआ, ऐसा वाकया पेश आ गया, अपने जहन के मुताबिक तो वो सच बोल रहा है लेकिन वहां पर ऐसा हुआ नहीं, खबर वाकये के मुताबिक नहीं। अच्छा, एक तीसरा बंदा भी आता है और वो आकर बताता है कि भाई रोड पर ये वाकया हो गया, वो अपनी तरफ से झूठ बोलता है लेकिन उसकी खबर वाकये के ऐन मुताबिक होती है। अब इन तीनों बंदों में से किसको आप कहेंगे कि सच्चा है? उलमाई किराम तो बखूबी जानते हैं कि यहां सच्चा किसे गर्दाना जाएगा, लेकिन ये मैं अर्ज करता चलूं कि ये सच का इदराक होगा कैसे? आपके पास हवासे खमसा मौजूद हैं, हवासे खमसा इदराक का जरिया है। मिसाल के तौर पर आपकी तवज्जो मैं आपसे पूछूंगा, सवाल करूंगा, मैं देखूंगा कि आप मेरे साथ अटैच हैं कि नहीं, मेरी बात को सुन रहे हैं कि नहीं, तवज्जो मेरी तरफ रखिएगा, मैं आपसे आगे सवाल करने वाला हूं। मसलन अगर किसी बंदे के सामने मैं कोई शरबत रख दूं, चाहे कि एक प्याली रख दूं और मैं कहूं बता इसमें मीठा है कि नहीं, मैं आवाम से जवाब चाहूंगा, आप क्या करेंगे? उसको कान में डालेंगे और बताएंगे कि इसमें मीठा है कि नहीं, ऐसे ही करेंगे ना? क्या करेंगे भाई? एक घूंट पिएंगे ना, कुव्वत जायका अल्लाह करीम ने रखी है, वो आपको बताएगी कि हाँ इसमें मीठा है या नहीं है। अच्छा, फूल की पत्तियां आपको पेश कर दूं और मैं आपसे पूछूं बताओ इसमें खुशबू है कि नहीं, आप चबाना शुरू कर देंगे या कुछ और करेंगे? क्या करेंगे? आप सूंघना शुरू कर देंगे। कुव्वत शामा सूंघने की कुव्वत अल्लाह करीम ने रखी है इस काम के लिए। अच्छा, इसी तरह अल्लाह करीम ने आपके पूरे बदन में कुव्वत लामिसा रखी है, छूने की कुव्वत। आपको कोई लोहे की चीज गर्म करके पूछा जाए कि बताओ ये गर्म है या ठंडी, तो आपके बदन का कोई हिस्सा भी उससे मस हो जाए तो आपको पूरा बदन बताएगा कि ये गर्म है या ठंडी है। ये पूरे बदन में फैली हुई कुव्वत है, कुव्वत लामिसा। तो कुव्वत शामा, कुव्वत जायका, कुव्वत सामिया, कुव्वत बासिरा और कुव्वत लामिसा, ये पांच कुव्वतें जिन्हें हवासे खमसा के साथ आप ताबीर करते हैं, इनके जरिए इदराक करता है बंदा। अब क्या ये कुव्वतें हर मर्तबा जब इदराक करती हैं तो ठीक करती हैं? जो खबर, जो मैसेज आपके दिमाग तक पहुंचाती हैं तो क्या ये ठीक पहुंचाती हैं? अगर कोई बंदा कहे कि हाँ हर मर्तबा ये आपको सच्ची बताती हैं, इनके जरिए जो इदराक होता है वो ठीक ही होता है, तो ये उसकी खाम ख्याली है। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि ये कुव्वतें हर मर्तबा आपको सच्ची बता रही हैं। मिसाल के तौर पर हमने वो बचपन में स्कूलों में पढ़ा था कि एक तरफ गर्म पानी रख लें और एक तरफ ठंडा पानी रख लें और अपनी उंगलियां उसमें डुबो दें और कुछ देर के बाद निकालें और फिर एक पानी के अंदर दोनों उंगलियां डालें, एक उंगली जिसको आपने गर्म पानी में रखा था वो इदराक और तरह से करेगी और जिसको ठंडे पानी में रखा था वो इदराक और तरह से करेगी। यानी पानी एक तरह का ही होगा बाद में, लेकिन गर्म पानी में रखी गई उंगली वहां पर आपकी वो कुव्वत लामिसा तो मौजूद है मगर इदराक दुरुस्त नहीं कर रही, वो आपको सही उसका टेम्परेचर बता नहीं रही, उससे सही इदराक हो नहीं रहा। ये आपकी कुव्वत लामिसा आपको धोखा दे रही है, आपकी कुव्वत लामिसा ने सही इदराक नहीं अभी किया। इसी तरह आप देख लें, आपके पास कुव्वत बासिरा है जिसके जरिए आपको नॉलेज होता है, इदराक होता है, क्या ये भी हर मर्तबा सच बताती है? अगर ये भी हर मर्तबा सच बताती है
तो उलमा जानते हैं, हम किताबों में पढ़ते पढ़ाते रहते हैं, शराब अगर आप गर्मियों के दिनों में ऐन गर्मी के वक्त में 12 बजे रोड के ऊपर हूं और दूर नजर दौड़ाएं तो आपको ऐसे लगता है जैसे रोड के ऊपर पानी खड़ा हो, और जैसे जैसे आप करीब जाते हैं तो आपको पता चलता है पानी नहीं, वो आग का धोखा था, वो हमारी कुबत बासिरा ने धोखा खाया है। हालांकि ये पानी नहीं है, ये रोड के ऊपर वो कोल तार जिसके ऊपर गर्मी पड़ी, धूप की शुआएं पड़ी, तो उसने आपको पानी दिखाया, तो आपकी कुबत बासिरा भी धोखा खा गई। इसी तरह आपको कभी बुखार हो जाए, अल्लाह ना करे, बुखार होने के बाद कुव्वत जायका में खराबी आ जाती है, आपके सामने मीठी चीज रखी जाती है, जब आप उसको चेक करते हैं तो वो कड़वी लगती है, हालांकि मीठी है, लेकिन आपके जायके के खराब होने की वजह से वो आपको कड़वी महसूस होती है, तो ये आपकी कुव्वत जायका भी आपको धोखा दे रही है। अच्छा, ये सारी कुव्वतें जिनके जरिए आप इदराक करते हैं वो सारी आपको धोखा दे रही हैं, तो फिर कौन सा जरिया होगा जो आपको सच तक पहुंचा सके हर हालत में? कोई बंदा कह सकता है कि भाई अकल अल्लाह करीम ने अता फरमाई है, अकल है ना जो आपको सच तक पहुंचा देगी। तो माजरत के साथ ये जितने इख्तिलाफात हैं उलमा जानते हैं ये ओकला के दरमियान है, ओकला के दरमियान ही इख्तिलाफ पैदा होते हैं। अगर अकल ही सही जगह पहुंचाने वाली होती तो ओकला के दरमियान इख्तिलाफ ना होता। अब कौन सा जरिया बाकी बचा है जो हमें सच ही तक पहुंचाए? तो वो एक ही जरिया है, उस जरिए तक पहुंचने के लिए मैं आपकी तवज्जो मबजूल करवाऊंगा कि मेराज की रात नबी मोहतशम शफीए दो आलम सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब वापस तशरीफ लाए और सरकार ने अपनी मेराज का जिक्र जब अपनी मेराज का तज़किरा फरमाया तो वो लोग जो मुखालिफीन थे, जो बड़ी देर में स्टो में लगे हुए थे कि कोई तो ऐसी बात हमें मिल जाए कि माज़ अल्लाह कि वो दुश्मन होकर आपको सादिक और अमीन के लकब से पुकारते थे, वो चाहते थे कोई तो ऐसी बात मिल जाए कि ये टाइटल इनसे हट जाए, सादिक वाला टाइटल इनकी जात से हट जाए। अब ये बड़े खुश हुए क्योंकि वो अकल के घोड़े दौड़ा रहे थे, वो अकल से सोच रहे थे, उनको क्या पता नबी मोहतशम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के मौजजे का, वो मौजजे के मुतल्लिक जानते नहीं थे। इसलिए उन्होंने सबसे पहले जाकर सवाल जिससे किया, उन्हें ताजदारे सदाकत कहते हैं, सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से सवाल किया कि बता अगर कोई शख्स कहे कि इतने से वक्त के अंदर मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक का सफर किया है और फिर मस्जिद अक्सा से लेकर सिदरतुल मुंतहा तक का सफर किया है, अगर कोई बंदा इस तरह की गुफ्तगू करे तो क्या ख्याल है हम उसकी तस्दीक कर दें? तो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु आप फरमाने लगे, ये भी बारगाहे रिसालत से फैज याफ्ता थे, ये सरकारे दो आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के तरबियत याफ्ता थे, ये सरकार के कुरब में रहने वाले थे, ये सरकार से इलम के जवाहिर हासिल करने वाले शख्स थे, इन्होंने भी सोचा दिमागे विलायत से कि ये सवाल मुझी से क्यों कर रहे हैं, किसी और से क्यों नहीं पूछा? तो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला फरमाने लगे, पहले बताओ ये बात किसने की है? वो अड़े हुए हैं कि तू बता सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला से, बता ये कहने वाला सच्चा होगा या झूठा? आप फरमाने लगे, पहले बताओ ये बात करने वाला कौन है? जब उन्होंने बताया कि बात करने वाले तेरे आका इमामुल अंबिया महबूबे किबरिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, तो सिद्दीक अकबर आंखें बंद करके कहते हैं फिर सच है, अगर नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया है तो ये बात बिल्कुल सच है। सैयदना सिद्दीक अकबर जहां पर और असबाब भी हैं कि आपको सदाकत का टाइटल मिला, उनमें से एक ये वजह भी है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने यह टाइटल हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर को अता फरमाया।
ताजदारे सदाकत बन गए तो सच कहां से मिलेगा कि आपको हर जगह से धोखा हो सकता है, बारगाहे रिसालत में कभी धोखा नहीं हो सकता। फरमाया हुए हैं मान लिया, गिलमान है मान लिया, जन्नत है मान ली, दोजख है मान ली, वो उखरवी मामलात जिनको हमने अपनी आंखों से देखा नहीं, और सबसे बड़ा गैब अल्लाह की जात को हमने कहां देखा है और किस आंख में कुव्वत है। सरकारे दो आलम नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के इलावा कि वो अल्लाह करीम का दीदार कर सके सर की आंखों से, हमने देखा नहीं मगर मान रहे हैं। क्यों? इस वजह से कि नबी मोहतशम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया रब है, अल्लाह है, वो वहदहु ला शरीक है। हमने मान लिया जो कुछ सरकार ने फरमाया उसमें शक का शायबा भी नहीं है। वो सदाकत वो सच कहां से मिलेगा? बारगाहे रिसालत से मिलेगा, और वहां से फैज याफ्ते हैं सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु। नबी मोहतशम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत में अगर सच्चों को ढूंढना है तो फिर उन लोगों को ढूंढो जो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के रस्ते पे चलने वाले हैं। ये वो लोग हैं अगर ये गुफ्तगू करते जाएंगे तो लंबी हो जाएगी, आबाब से माजरत के साथ बस वो एक हदीस पाक जो मिलाद शरीफ के हवाले से आपको सुनाता रहता हूँ, जौक से वो सुनाता हूँ। अगर किसी को कोई एतराज हो तो ये हमारी तरफ से दावा होता है, क्योंकि बहुत लोग बैठे होते हैं नुक्ताचीनियाँ करने वाले सुन सुना के, और फिर वो कहते हैं जनाब ये हदीस ज़ईफ़ है फला है, उसका जवाब देने के लिए आप बैठे हैं हमसे राबता करें। वो हदीस पाक जो हमारे मिंबरों में राब से सुनाई जाती है वही आपके सामने, और उसके बाद मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का उसमें मीलाद बयान हुआ है, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वो हदीस पाक बयान की है, और आप फरमाते हैं काना मिन दलालात हम्ल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ان كل دابت كانت لقريش نطقت تلك الليله وقالت حمل برسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ورب الكعبه وهو امان الدنيا وسراج اهلها ولم يبق كاهنه من قريش ولا قبيله من قبائل العرب الا حجبت عن صاحبتها ولم يكن سرير ملك من ملوك الدنيا الا اصبح منقوصا والملك مخرسا لا को यौम हुज़ालिका वमरत वहूशुल मशरिक इला वहूशुल मगरिब बिल बिशारात वकज़ालिकल बिहार युबशिरु बादहुम बादन बिही फी कुल शहर मिन शुहूरिही निदाउन फिल अर्द व निदाउन फिस समाए अन अबशिरु फकद आना लिअबिल कासिम لأبي القاسم أن يخرج إلى الأرض ميمونا مباركا وقالت آمينة رضي الله تعالى عنها فسمعت وجبة شديدة وأمرا عظيما فحالني ذلك وذلك يوم الاثنين فرأيت كأن جناح طير أبيض قد مسح على فؤادي فذهب عني كل روب وكل فزع كنت أجده ثم التفت فإذا أنا بشربة بيضاء وجننتها لبنا وكنت أتشى فناولتها فشربتها فأضاء مني نور أهل فقالت فرأيت قطعة من الطير قد أقبلت من حيث لا أشعر حتى غطت حجرتي مناكيرها من الزمرد وجنهتها من اليواقيت فكشف لي عن بصري فأبصرت ساعتي مشارق الأرض ومغاربها فرأيت ثلاث أعلام مضروبات علم في المشرق وعلم في المغرب وعلم على ظهر الكعبة نعره تكبير نعره رسالة تاجدار ختم نبوة تاجدار ختم نبوة
लंबी हदीसे पाक है, तर्जमा करूंगा बस सिर्फ आखिरी अल्फाज का तर्जमा। सैयदा आमिना तैयबा ताहिरा रदी अल्लाह ताला ना फरमाती हैं, फराई तो सलासा आला मिन मदरूबातिन, मैंने तीन झंडे लगे हुए देखे, आलमुन फिल मशरिके व आलमुन फिल मगरिबे व आलमुन अला ज़हरिल काबते। एक झंडा मशरिक में लगा था, एक मगरिब में लगा था और एक काबे की छत पे लगा था। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल शानहू व तम्मा बुरहानहू मेरी इस मुख्तसर हाजिरी को अपनी बारगाह में शरफ़े कबूलियत अता फरमाए। अगर ज़्यादा देर मैंने आपकी समा खराशी की हो तो उसके लिए माज़रत ख़्वाह हूँ।